हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? दुआ करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम आए हैं सनत, तो आपको कुछ सनत के सिनेमा दिखाते हैं। आइए आप देखते हैं। टिकट लगी इधर कहीं चला कुल गोरी घुमाई के और ऊपर फेंक दिला पार्किंग में। और टिकट हुआ फाड़ के फेंक देते, बस 10 रुपया टिकट लेते फिर फाड़ देते। फाड़ के फेंकते बस, चलेगा टिकट नहीं निकलने का ना। हरियाली पर मस्त लगे उन्होंने का सर्वन आवाज चलो अपने पे लाओ तो नहीं पानी पे उड़े थे। बता मोरिया को दे बस मुँह बोले यार, कुछ तो ना लगा था कड़क। अब एक तो ढुक्कड़ उधर अरे और कुछ ना आओगे चला अब देख ले कुछ मनोरंजन है यहाँ तो पापड़ लौकत मजे के
हाईवे घूमने वाली चीज़ ना। अरे अलग से रास्ता है, उधर से। वहाँ क्या है तुम्हारे